ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है। हेलो डॉक्टर के सवाल जवाब स्पेशल में हमारे साथ मौजूद हैं आयुर्वेद विशेषज्ञ डॉक्टर उदय राज सरोज जी। आप राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान जयपुर के काय चिकित्सा विभाग में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। अगले सवालों की तरफ बढ़ते हैं। ये भी हमें अनेक दर्शकों ने भेजे हैं। एक दर्शक कह रहे हैं मेरी हाइट कम है, इसके लिए मैं क्या उपाय कर सकता हूं। इसी तरह से जतिन मीणा है 18 वर्ष कोटा से, कह रहे हैं मेरी हाइट 5 फीट 8 इंच है, मैं अपनी हाइट 4 इंच और बढ़ाना चाहता हूं। इसके लिए दवा, पाउडर या आयुर्वेदिक जो नुस्खा है वो इन्हें जानना है। इसी तरह से डीके मीना है 17 वर्ष अलवर से, इनकी हाइट 5 फुट 2 इंच है। इसको बढ़ाने के लिए क्या अश्वगंधा का सेवन कर सकता हूं। ये दर्शक जो है, इनके अलावा भी हमें इस एज ग्रुप के दर्शक इसी तरह के सवाल भेजते हैं। इन्होंने शायद किसी आयुर्वेद विशेषज्ञ से जानकारी भी ली है, तभी ये इन औषधियों के नाम ये बता रहे हैं। जी देखिए, लंबाई को कंट्रोल करने वाले दो फैक्टर हैं, एक तो उसका जेनेटिक मेकअप और दूसरा आहार विहार। तो इसलिए ये थोड़ा सा पूरी तरह से मतलब संभव नहीं होता कि किसी व्यक्ति की मनचाही हाइट को आप बढ़ा लें। फिर भी जो बढ़ती हुई एज है, जैसे जो टीन एज है, वहाँ तक 17, 18 या 19, 20 तक की उम्र तक ही मैक्सिमम गुंजाइश रहती है कि उसकी किसी व्यक्ति की हाइट बढ़ सकती है। तो इस समय औषधियाँ सेवन करनी चाहिए। और किसी बच्चे की ग्रोथ अगर बराबर नहीं हो रही है तो उसको कम एज से 10-12 साल की उम्र में ही अंदाज़ा लग जाता है, तो वहाँ से औषधियाँ सेवन करना चालू कर देना चाहिए किसी डॉक्टर के या वैद्य के परामर्श से। अश्वगंधा बिल्कुल ले सकते हैं। अश्वगंधा जो है टीनेज में हाइट बढ़ाने के लिए दिया जाता है, और इसके आधा चम्मच से 1 चम्मच मात्रा आप इसको दूध के साथ लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। इसके साथ वंशलोचन है, उसको आधा से 1 ग्राम की मात्रा में उसको भी सेवन किया जा सकता है। तो ये लंबाई बढ़ाने के लिए सहायता कर सकते हैं। अच्छा, बाजार में कई तरह के दवा, पाउडर ये आते हैं और आयुर्वेद के नाम पे बिकते हैं, तो ऐसे दर्शकों को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इनको प्रयोग में लेने से पहले। देखिए, जहाँ तक कोशिश हो सके किसी आयुर्वेद विशेषज्ञ से परामर्श लेकर ही औषधियों का प्रयोग करें, क्योंकि औषधियाँ कई बार हानिकारक प्रभाव भी छोड़ जाती हैं शरीर पर। तो बाजार से स्वयं से खरीद कर औषधि नहीं प्रयोग करें तो ज़्यादा अच्छा है, और किसी वैद्य के परामर्श से ही औषधियाँ सेवन करें, वही उचित है। क्योंकि यदि आपके हार्मोन्स पर कोई असर आ गया तो हो सकता है आप होना तो चाहते हैं लंबे, लेकिन आप हो जाएं चौड़े, दिक्कत और बढ़ जाए। तो बेहतर है किसी विशेषज्ञ की सलाह से ही इन दवाइयों को आप लें। अगला सवाल जो है वो हमें भेजा है मांगू सिंह है, इनकी उम्र 60 वर्ष है। ये कह रहे हैं कि 60 वर्ष मेरी उम्र है, शराब पीने से इनका जो लिवर है वो खराब हो गया है, इसका इलाज इन्हें जानना है। देखिए, शराब का अगर अधिक मात्रा में और लंबे समय तक सेवन किया जाए तो निश्चित रूप से यकृत पर बुरा प्रभाव पड़ता है, लीवर खराब होता है। अब इन्होंने हमें कम जानकारी दी है, इनका लीवर कितना खराब हो चुका है, कितनी कठिनाई हो रही है, हम कम समझ पा रहे हैं। फिर भी जितना अभी चल रहा होगा काम, उसमें कुछ औषधियाँ ये वैद्य के परामर्श से लें, जिसमें आरोग्यवर्धनी है, कुमारयासव है, पुनर्नवादिक्वात है, तो शायद इनको लाभ मिलेगा। फिर से शराब आप शुरू ना करें, आप भुगत चुके हैं। शराब किसी भी तरह से हमारी सेहत के लिए अच्छी नहीं है। अगला सवाल जो है वो हमें भेजा है सुनील गौरा हैं, इनकी उम्र 15 वर्ष है। कह रहे हैं सूखी खांसी की समस्या है, इन्हें सांस लेने में भी परेशानी होती है, कोई घरेलू उपाय जानना चाहते हैं। ये देखिए, सूखी खांसी कई बार ब्रोंकियल एस्मा या तमक श्वास जिसको कहते हैं, उसका भी पहला लक्षण हो सकता है कि किसी व्यक्ति को ब्रोंकियल एस्मा हो और केवल अभी शुरुआत में सूखी खांसी ही आ रही हो, तो उसका समुचित एक बार निदान करवाएं, उसकी जांच करवाएं किसी फिजिशियन से, वैद्य से, और फिर उस हिसाब से आप चिकित्सा लें। घरेलू उपाय की बात है तो उसमें आप जो है अदरक, तुलसी, इसके क्वाथ बना के इसका चाय की तरह सेवन कर सकते हैं। और मधुएष्टि जो है, मुलेठी, इसके टुकड़े को मुंह में रख के चबा सकते हैं, जिससे बार बार सूखी खांसी नहीं आए। अगले सवालों की तरफ बढ़ते हैं। एक दर्शक है, वो कह रहे हैं मेरा वजन स्थिर रहता है, वजन न बढ़ता है और न ही घटता है, ये इसका
कारण भी जानना चाहते हैं और इन्हें इसका इलाज भी जानना है। श्रवण कुमार है 21 वर्ष, मेरा वजन बहुत कम है, 51 किलो ही बता रहे हैं, ये वजन को कैसे बढ़ा सकते हैं, इन्हें इसका उपाय जानना है। इसी तरह से माया है 40 वर्ष, कह रही है मेरा वजन बढ़ता जा रहा है, जांघों, कमर और पेट की चर्बी ज्यादा बढ़ रही है, वजन इन्हें जल्दी जल्दी घटाना है, इसका उपाय जानना है। एक दर्शक है वो कह रहे हैं मेरी कमर की चौड़ाई ज्यादा है, कमर की चौड़ाई जो है उसे कम कैसे हम कर सकते हैं। इसी तरह से देवराज हैं 16 वर्ष इनकी उम्र है, बावाड़ी से हैं, कह रहे हैं एक वैद्य जी ने बताया कि वजन बढ़ाने के लिए अश्वगंधा और शतावरी का सेवन करना चाहिए, इसको कितनी मात्रा में लेना चाहिए। तो कुछ तो वजन घटाना चाह रहे हैं, कुछ वजन बढ़ाना चाह रहे हैं। देखिए, जिनका वजन स्थिर है इसका तात्पर्य ऐसा लगता है कि वो स्वस्थ हैं, क्योंकि उनका वजन न घट रहा है न बढ़ रहा है, एक सामान्य सी प्रक्रिया में चल रहा है। फिर भी अगर वो वजन बढ़ाना चाहते हैं तो अपने खान पान में थोड़ा सा पौष्टिक चीज़ों को बढ़ाएं, हल्का व्यायाम करें और औषधियों में जैसे अश्वगंधादी अवलेह है या द्राक्षावलेह है, इस तरह के औषधि का सेवन कर सकते हैं। जो दर्शक हमारे वजन घटाना चाहते हैं उनके लिए, जैसा मैंने अपने पहले की बात में कहा, कि अपनी दिनचर्या को नियमित करें, व्यायाम करें, एक्टिव रहें और जो खान पान है उसको नियंत्रित रखें। अच्छा, वजन घटाना या वजन बढ़ाना, तो इसके अंदर कुछ योग और प्राणायाम, योगासन और प्राणायाम, इनसे भी कुछ मदद मिल सकती है? जी बिल्कुल, जैसे हमारे दर्शक थे वो जिनकी जो बता रहे हैं कि उनकी कमर की चौड़ाई ज़्यादा है, तो वो जो योग के आसन हैं जिसमें कमर पे प्रभाव पड़ता है, कमर के मूवमेंट होते हैं, उन योगासनों को कर सकते हैं। जैसे कटी चक्रासन है, गोमुखासन है, तो इन आसनों को करें, आपको अवश्य ही लाभ होगा। YouTube पे बहुत सारे नुस्खे और आसन बताए जाते हैं, तो इन चक्करों में ना पड़ें, किसी एक्सपर्ट से बात करके आप समझ सकते हैं। अगला जो सवाल है वो हमें भेजा है एक दर्शक हैं, इनकी उम्र है 21 वर्ष, ये कह रहे हैं इन्हें यूरिन बार बार आता है और पेट बीच में से फूला हुआ रहता है, इन्हें इसका समाधान जानना है। देखिए, पेशाब बार बार आ रहा है तो एज के हिसाब से तो नहीं लगता कि इनको शायद डायबिटीज़ की संभावना कम लग रही है, लेकिन फिर भी एक बार डायबिटीज़ की जांच करा लें, पेशाब में कोई जलन तो नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखें, और अगर है तो उसका उपचार लें। पेट फूला हुआ रहता है, अगर पेट साफ नहीं होता है तो उसके लिए औषधि लें। त्रिफला चूर्ण है, तरुणी कुसुमाकर है, जिसको रात में सोते समय आधा चम्मच से 1 चम्मच आवश्यकता अनुसार आप लें। तो इन उपायों पर आप ध्यान दें और बेहतर है कि किसी आयुर्वेद विशेषज्ञ से एक बार जरूर राय ले लें, क्योंकि औषधियों के साथ योग, प्राणायाम, इनके बारे में भी वो आपको गाइड कर सकते हैं। हेलो डॉक्टर में अभी समय हो चला एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद भी हमारे सवाल जवाब जारी रहेंगे। देखते रहें पत्रिका टीवी।